स्वागत है आपका हमारे चैनल में और करते हैं आज की शुरुआत। और आज है इतवार, तो हम निकल पड़े हैं अपने ऑफिस क्योंकि हम हैं पत्रकार। तो स्वागत है आपका हमारे चैनल में। और कैसे आप लोग, आशा करता हूँ ठीक ठाक होंगे। और बाकी आज संडे राइड थी, बट संडे राइड पहले डमडम लेक की थी, तो हम दमदमा लेक जाने को तैयार थे। बट एकदम से उनने टाइम चेंज कर दिया, तो हमने जैसे उनने वो चेंज किया, अपना लोकेशन चेंज करी, तो हम भी वहाँ से निकल पड़े। हमने कहा हम भी नहीं आ सकते क्योंकि वो लोग कैफ़े जा रहे थे और मुझे कैफ़े जाना पसंद ज़्यादा है नहीं। मुझे राइड पे जाना पसंद है। राइड मतलब लेक का मुझे वीडियो बनाता है स्पेशली। कैफ़े ऐसे तो जाते रहता हूँ कैफ़े, बट एक स्पेशली मुझे ऐसा लगा कि कैफ़े के लिए जाऊँगा क्योंकि मुझे ऑफिस भी जाना था और जल्दी भी निकलना था और लेट भी हो चुका था मैं। तो डायरेक्ट मुझे कैफ़े पे मिलना कह रहे थे वो लोग, और मैं नहीं चाहता था कि वो मेरे चक्कर से इतना देर तक लेट रहूँ, रुके रहे, इंतज़ार करें मेरा। 40 मिनट दिखा रहा था। 40 मिनट इंतज़ार करवाना किसी को बहुत बड़ी बात होती है। तो फिर हमने आज की राइड कर दी कैंसिल और अब हम निकल पड़े हैं सीधे ऑफिस की ओर। बाकी आप लोग का दिन कैसे चल रहा है आप लोग बताइएगा कमेंट सेक्शन पे, और वीडियोस कैसी लग रही है वो भी बताइएगा। तो अच्छी लग रही है तो अच्छी लग रही है, गंदी लग रही है तो गंदी लग रही है। क्या चेंजेस चाहिए, क्या चेंजेस वो बताइए। मतलब जो भी आपको जैसा भी लगता है वो सब बताइए। बाकी अपना गोप्रो में अभी इतना तो बैटरी आज मैं चार्ज करके लाया हूँ, मतलब राइड के लिए चार्ज करके रखा था। गोप्रो 100% ही बैटरी है, तो बैटरी की तो वो टेंशन है नहीं। मेमोरी भी लगभग मेमोरी फुल तो अभी हुई होगी नहीं इसकी। और संडे होने के कारण ना पूरे रोड बिल्कुल शांत मिलती है रोड। और अभी हमारा बन रहा है प्रोग्राम, थोड़े दिनों बाद मतलब जो प्रोग्राम बन रहा है हमारा वो बन रहा है वृंदावन और आगरा, मथुरा, ये सब का मतलब बन रहा है। तो मैं तो यहाँ से दिल्ली से निकलूँगा और शायद UK 04 वाली हल्द्वानी से सीधे मिलेगी मुझे आगरा पे। तो फिर बनाएंगे ब्लॉग और बहुत सारे अच्छे ब्लॉग आने वाले हैं, आप लोग देखिएगा। मेरे चैनल में आपको टूरिंग और रिलेटेड एरिया वाइज मिलेंगे, और उत्तराखंड वाले UK 04 वाले में तो आपको बताइए कैसे ब्लॉग आते हैं। उसकी जनता तो अच्छी है, कमेंट सब करती है। एक मेरी जनता है, खाली वीडियो देख जाती है, एक कमेंट भी नहीं कर देती है। बाकी आज रोड कुछ ज़्यादा ही खाली नहीं लग रही। ऐसा मन कर रहा है कि मतलब खोल दें स्पीड पर। स्पीड खोल के भी क्या करेंगे क्योंकि रोड ये खाली है, पर ये रोडें भगाने के लिए नहीं है, ये शहरी रोड है। तो शहरी रोडों में ज़्यादा मेरे ख्याल से 70-80 ज़्यादा मैक्सिमम भी चलना है तो हाईवे में चलो आप। हाईवे में कोई टेंशन नहीं होती है, एक्सप्रेस हाईवे में चलो। बट यहाँ तो बच्चे अच्छे देख रहे होगे आप, जैसे अभी निकला है बच्चा, तो कभी भी कैसे आ सकते हैं, तो आप इतनी जल्दी ब्रेकिंग तो कर नहीं पाओगे। तो इसलिए जितना सतर्क होकर चलोगे उतना ही ज़्यादा सही है। बाकी आज शाम को मुझे भी चैन में लूप भी करना है, चैन के लूप करेंगे आज हम। चलो यार, ये बत्ती खुली हुई मिल गई। ये बत्ती हमने 1 मिनट की पूरी बर्बाद करती है हमारा। 1 मिनट हमारा यहाँ पर बच चुका है। चलो ये अच्छा हुआ हमारे साथ, वरना तो फिर कहानी ख़त्म ही थी। 1 मिनट यहाँ इंतज़ार करो, फिर आगे भी बत्तियाँ याली खुली हुई मिली ना, तो आगे भी हमें खुली हुई मिलेगी। ये बंद मिल जाती तो आगे भी बंद ही मिलेंगी सारी। तो आगे वाली तो रेड बत्ती है, हमारे जाने तक वो खुल जाएगी। मतलब इसकी टाइमिंग क्या है मुझे नहीं पता, पर जो भी है रेड लाइटों की ना टाइमिंग एक ही है। जैसे मुझे अगर पहली रेड लाइट अगर रेड मिल गई तो सारी रेड लाइट रेड ही मिलेंगी। फिर तो पहली ग्रीन मिली है तो सारी ही ग्रीन मिलती है। कहाँ जाना है भैया को, ना इंडिकेटर ना कुछ जाना ही है बस। यहाँ की तो रेड लाइट ही ख़राब हो रखी है। यहाँ से हमें लेफ्ट मुड़ जाना है। धूप आज बहुत अच्छी आई है, बहुत खिला हुआ मौसम है। ये वाली रोड मुझे अब ना ज़्यादा अच्छी लगने लगी है, मतलब उस रोडों के हिसाब से ये वाली रोड ज़्यादा अच्छी लगने लगी है।
ई रिक्शे वाले कहाँ ब्रेक मारते हैं सवारी वारी के लिए, वो टेंशन रहती है। बाकी तो रोड ये वाली ज़्यादा सही है। उस वाले रोड में ब्रेकर है, स्कूल के मतलब स्कूल बच्चे का रोड क्रॉस करना है, ये वो सब है। ये रोड ज़्यादा खुली सी भी है, वो 1 साइड 1 रोड भी है। वहाँ से आने पे 2 रेड लाइट मिलती है, इधर से आने पे 1 ही रेड लाइट मिलेगी आपको। एम्बुलेंस को पहले रास्ते दे दो अंकल जी। यहाँ भी हमें मिल गई रेड बत्ती। अब पूरे 1 मिनट की रेड बत्ती है, यहाँ भी इंतज़ार करना पड़ेगा रेड बत्ती का। हाय हाय कुछ आ तो नहीं रहा है, निकल ही लेते हैं चाप। ये रोड थोड़ी सी खुली रोड है और ये रोड बड़ी सही है, मतलब स्पीड यहाँ से आप पकड़ सकते हो। मुझे लगा स्कूटी इधर की साइड को कहाँ से आ रही है, सीधी होगी। ज्यादा डाउन हो गई थी अभी। खाली मतलब ऑटो के बाद सीधे स्कूटी का मुँह ही दिखा। नहीं ये कौन डाला भाई सीधा इतना सीधा, और ना इसी स्पीड से सीधे मेरे से टकराएगा आगे। यहाँ की हमें रेड बत्ती थोड़ी सी, अरे लाल बत्ती में सब लोग क्रॉस कर रहे हैं। ये क्या हुआ, ख़राब है क्या बत्ती इतनी? सभी क्रॉस कर रहे हैं तो हमने वगैरह। चलो उठ जाओ अंकल जी। और यहाँ पर ये धक्का मार रहा है रिक्शे वाला जेसीबी को। मैंने पूरी पावर लगा रखी है अपनी जेसीबी को धक्का मारने के लिए। ये रिक्शा स्प्लेंडर प्लस लहर के चलते हैं, स्प्लेंडर प्लस वाले लहरा के चलाते हैं, वो समझ में नहीं आ रहा। अभी अंकल को देखा आपने, झूल के चल रहे थे हल्के से, मतलब हल्की सी लहर थी उनके, जैसे बबलिंग आ जाती है टायर में, वैसी वाली लहर थी खतरनाक तरीके से। ट्रक वाले को अंदर तो नहीं मुड़ना है, पता नहीं कहाँ मुड़ना है ट्रक वाले। ये बत्ती सही मिली हमको, वो टाइम से खुल गई।
हमें तो इनको मुड़ना है, सीधे सीधे मुड़ते हैं। ओए बच गया एक, सही टाइम पे पहुंच गया। ओए जिम्मी, रॉ जिम्मी कितनी छोटी लगती है ना। जाओ अंकल, आपको जल्दी जाना होगा। घूम रहे लोग, बच्चे लोग, किसी को वहाँ को जाना है, किसी को यहाँ को जाना है, सबको इधर उधर इधर उधर ही जाना है। कोई भी नहीं है चल। और इसी के साथ हम लोग पहुंच चुके हैं ऑफिस, और करते हैं आपसे अलविदा। बाय बाय, टाटा, सी यू लेटर। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक से सब्सक्राइब कर दीजिए, और नहीं लगी होगी तो देख के चले जाइए, कुछ मत कीजिए। चलो बाय बाय।